आपकी क्या सेवा कर सकता हूँ? कालू, मुझे गर्मा गर्म 2 प्लेट पाव भाजी ऑर्डर करनी है और साथ में 2 जोड़ी एक्स्ट्रा पाव भी। हाँ हाँ, ठीक है मीनू मौसी, अगले 10 मिनट में आपका ऑर्डर आपके घर पर पहुंच जाएगा। शुक्रिया कालू। अगले 10 मिनट में कालू मीनू मौसी का ऑर्डर लेकर उनके घर के बाहर आ जाता है। ये लीजिए मीनू मौसी, आपका ऑर्डर। अरे वाह कालू, तेरी फूड डिलीवरी तो बहुत फास्ट है। शुक्रिया मीनू मौसी, चलिए अब मैं चलता हूँ। मीनू मौसी कालू के मोबाइल पर ऑर्डर का ऑनलाइन पेमेंट कर देती है। कालू वहाँ से चला जाता है। चलो अब गर्मा गर्म पाव भाजी खा लेती हूँ। टेस्ट उतना अच्छा तो नहीं है, लेकिन कोई बात